मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Realme 14 Pro Plus 5G स्मार्टफोन है और उसमें कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं जा रही है तो इस प्रॉब्लम को ठीक कैसे करें। तो सबसे पहले सेटिंग एप्लीकेशन ओपन करिए, फिर सेकेंड नंबर पे मोबाइल नेटवर्क का ऑप्शन मिलेगा तो इस पर क्लिक करिए। कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा, यहाँ पर सिम 1 और सिम 2 शो करेगा। जिसमें सिम पे कॉल लगाने पर आवाज़ न जाने की प्रॉब्लम है उसे जो है वो सेलेक्ट करिए। जैसे कि मेरे फ़ोन में सिम 1 पे प्रॉब्लम है तो इस पर क्लिक करते हैं। फिर सबसे नीचे में ऑपरेटर का ऑप्शन दिया गया है तो इस पर क्लिक करिए। फिर ऑटो सेलेक्ट कुछ इस तरीके से ऑन मिलेगा तो इसे जो है वो ऑफ करिए। ऑफ करने के बाद ये थोड़े टाइम के लिए सर्चिंग लेगा, मे बी 10 से 15 सेकेंड के लिए सर्चिंग ले सकता है। उसके बाद ये ऑटोमेटिकली हायर नेटवर्क पे सेलेक्ट हो जाएगा। फिर ऑटो सेलेक्ट को ऑन करिए। ये सारे सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद फ़ोन के पावर बटन को टैप करके होल्ड करिए। रीस्टार्ट और पावर ऑफ का ऑप्शन आएगा तो फ़ोन को स्विच ऑफ करके ऑन करिए। जब फ़ोन ऑन हो जाएगा उसके बाद दोस्तों कॉल लगाने पर आवाज़ जाने लगेगी।